بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد و صلی علی رسول کریم. آج انشاءاللہ جو ہم پڑھ لیں اس کو کہتے ہیں اسماء ظروف. اسماء ظروف, اسماء ظروف کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیز جو آپ جملے کے اندر استعمال کرتے ہیں, جملے کے اندر ان کو استعمال کیا جاتا ہے اور ان کو ظرف کہتے ہیں, کیونکہ ضرب یعنی ڈائریکشنز, اس لیے کہ ڈائریکشن ضروری ہے کہ آپ کے آگے کیا ہے, پیچھے کیا ہے, آپ کے دائیں کیا ہے, بائیں کیا ہے, اوپر کیا ہے, نیچے کیا ہے, تو اس کو کہتے ہیں ڈائریکشن. ڈائریکشن جتنے بھی قسم کے ہوتے ہیں وہ میں نے بورڈ پہ لکھا ہے, یا تو آپ کے آگے کوئی چیز ہوگی یا پیچھے کوئی چیز ہوگی, یا رائٹ طرف کوئی چیز ہوگی یا لیفٹ طرف ہوگی, یا اوپر ہوگی یا نیچے ہوگی, یا آپ کے قریب ہوگی یا آپ سے دور ہوگی. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اور ہے کوئی آپ کے ذہن میں کوئی ڈائریکشن؟ آگے پیچھے, دائیں بائیں, اوپر نیچے, قریب دور, دو چیزوں کے درمیان, اس کے علاوہ کوئی اور ڈائریکشنز نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ عربی کے اندر بھی یہی ہے, ڈائریکشن بتانے کے لیے فی ایک, علا دو, فوق تین, تحت تحت, امام وراء, عند بین, قریب بعید. یہ لیٹرز, یہ لفظ استعمال ہوتے ہیں کسی چیز کی ڈائریکشن کو بتانے کے لیے, پوزیشن بتانے کے لیے کہ وہ کہاں پر ہے. ٹھیک ہے, جس کو آپ پہلے ایک ایک ورڈ کو میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں وہ سمجھ جائیں, تو پھر انشاءاللہ مثالوں سے آپ کو سمجھا دیں. فی کا مطلب ہے می, اندر. تو جو چیز ظرف کے اندر ہو, کسی جگہ کسی مکان کے اندر ہو, اس وقت اس میں فی استعمال کرتے ہیں. جیسے المسلمون فی المسجد, مسلمان مسجد کے اندر ہیں. اچھا, اندر کے لیے ضروری ہے کہ فور ڈائریکشن سے وہ چیز اس کے گیپ میں ہو. ٹھیک ہے, مسجد کے اندر ہے, چاروں طرف دیواریں ہیں, نیچے مسجد کی زمین ہے, اوپر مسجد کی چھت ہے. اب ان چھ ڈائریکشن کے اندر جو ہے وہ مسلمان ہیں, سمجھ آ گئی؟ تو اس لیے یہاں پہ فی استعمال, فل مسجد. جیسے القلم فی الجیب, اب دیکھیں جیب کے اندر قلم ہے, القلم فی جیب یا فی الجیب, جیب کے اندر قلم ہے, عربی میں بھی جیب بولتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اب یہ قلم کو چاروں طرف سے جیب کے کپڑوں نے گھیرا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو چاروں طرف سے اوپر نیچے سے جو چیز گھیراؤ کے اندر ہو اس وقت فی استعمال کرتے ہیں. اعلیٰ, جو چیز کسی چیز کے اوپر ہو اس کو اعلیٰ کہتے ہیں. جیسے الخطیب علی المنبر, الخطیب علی المنبر, کہ خطیب منبر کے اوپر ہے, خطیب منبر کے اوپر ہے. القلم علی المکتب, قلم ڈیسک کے اوپر ہے. ٹھیک ہے, تو جو چیز اوپر ہو
उसको कहते हैं आला, वहाँ पर आला इस्तेमाल करते हैं, अल खतीब व अल मिंबर। इसी तरह फौक, फौक का मतलब होता है ऊपर, फौक का मतलब क्या होता है ऊपर, तो जो चीज़ ऊपर हो वहाँ पे फौक इस्तेमाल करते हैं, जैसे अस्समाउ फौकना, आसमान हमारे ऊपर है। तहता, जो चीज़ नीचे हो उसको कहते हैं तहता, तह नीचे, जैसे जैसे अल अर्ज़ु तहताना, ज़मीन हमारे नीचे है। अमामा सामने, अमामा सामने, वराआ पीछे, समझ रहे हो भाई? तो जो चीज़ आपके सामने हो अमाम, जो पीछे हो वराआ, और जो आपके दाएं तरफ हो यमीन, और जो बाएं तरफ हो वो शिमाल, ठीक है? यमीन यमीन शिमाल, ठीक है? ये डायरेक्शन है। तो जो चीज़ आपके राइट हैंड पे हो उसके लिए यमीन, और जो लेफ्ट हैंड पर हो उसके लिए शिमाल। तो वकास, वकास कामा यमीना का, वकास आपके सीधे हाथ पर है, आपके राइट हैंड साइड पर वकास है, वकास है। वहारिस शिमाला का, हारिस आपके बाएं तरफ है, तो जो दाएं तरफ है यमीना का, आपके दाएं तरफ, जो आपके बाएं तरफ है वो शिमाल का। उसके बाद इंदा, इंदा का मतलब ये होता है कि जो पास है, जो पास है करीब है उसके लिए इंदा, जैसे अना इंदा सबूरा, अना मैं इंदा सबूरा, ब्लैक बोर्ड के करीब हूँ, पास हूँ, ये सिर्फ पास को बताता है कि दूर नहीं है, कितना दूर है कितना करीब है वो इंदा का ताल्लुक नहीं है, ठीक है? इंदा का मतलब है करीब है, कितना करीब है उसकी बात नहीं है, बस करीब है वो, दूसरा है। बैना, दो चीज़ों के दरमियान जो चीज़ हो उसके लिए बैना, जैसे खालिदुन बैना आबिदिन व हामिदिन, के खालिद आबिद और हामिद के दरमियान बैठा हुआ है, ठीक है? खालिद खालिदुन बैना आबिदिन व हामिदिन, खालिद आबिद और हामिद के दरमियान में है। अगली बात करीब, जो चीज़ करीब हो, बहुत करीब हो, वो क्या है? वैदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब, अल्लाह ने क्या कहा कि जब मेरे बंदे मुझसे आपसे पूछें कि मैं उनसे कितना दूर हूँ, तो आप कह दीजिए इन्नी करीब, मैं अपने बंदों से करीब हूँ। कितना करीब है वो दूसरी जगह बताए, मिन हब्लिल वरीद, उनके शहरक से भी ज़्यादा करीब है, तो ठीक है? तो ये बताता है कुर्बत को। और बईद, ये बताता है दूर होने को, इन्नहुम यरौनहु बईदा व नराहु करीबा, क़यामत को काफिर जो है बहुत दूर समझते हैं, अरे कोई लंबी ज़िंदगी कोई क़यामत वयामत नहीं है, वो तो काफिर तो क़यामत को दूर समझते हैं। व नराहु करीबा, हम क़यामत को करीब देख रहे हैं, ठीक है? तो
करीबन वो चीज जो करीब हो और बईदन वो चीज जो दूर हो। समझ आ गई। उसके बाद यहां मैंने करीबतुन और बईदतुन लिखा है ये बताने के लिए कि करीब अगर चीज मुअन्नस हो, मुअन्नस के करीब हो तो वहां करीबतुन मुअन्नस का होगा और अगर दूर हो मुअन्नस चीज तो बईदतुन और अगर मुजक्कर हो तो बईदुन और मुजक्कर करीब हो तो करीब। ठीक है, इसमें फर्क है, बाकी और किसी चीज में फर्क नहीं है। इंदा में मुजक्कर, हां, इंदा फौका अला तहता अमामका वराआ और यमीन शिमाल, इसमें जो है कोई फर्क नहीं है कि वो मुजक्कर के मुजक्कर और मुअन्नस दोनों के लिए यही लफ्ज इस्तेमाल होता है। सिर्फ करीब और बईद में फर्क है कि अगर जो चीज करीब है वो मुजक्कर है तो करीबन, जिसके करीब है तो वो करीबन और अगर किसी मुअन्नस के करीब है तो करीबतुन और दूर है तो बईदुन, मुजक्कर और मुअन्नस बईदतुन। ठीक है, ठीक है, आप क्या पूछ रहे? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। देखिए इसमें फी ये फी में यानी जो चीज अंदर हो, तह ये भी अंदर नीचे, दोनों में क्या फर्क है? दोनों में फर्क ये है कि जो फर्क आप इन और अंडर में समझते हैं ना, वही फर्क फी और तहत। फी का मतलब होता है इन, द पेन इन माई पॉकेट। ठीक है, लेकिन द पेन इन द डेस्क नहीं होगा, क्या होगा? अंडर द डेस्क। समझ गए? तो अब दोनों में क्या फर्क हुआ कि इन यानी फी उस वक्त यूज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं जब कोई चीज इस तरह अंदर हो कि वो चारों तरफ से उसके साथ घिरी हुई हो, चारों तरफ से, जैसे अल मुस्लिमूना फिल मस्जिद, मुसलमान मस्जिद के अंदर है। अब अंदर किस तरह है कि चारों तरफ दीवार, इनके चारों तरफ मस्जिद की दीवार है, सामने भी मस्जिद की दीवार, दाएं बाएं मस्जिद की दीवार, नीचे मस्जिद का फर्श, ऊपर मस्जिद की छत, है ना, हर तरफ से मस्जिद के अंदर है। अगर ऊपर जाए तो भी मस्जिद, नीचे जाए तो भी मस्जिद, आगे जाए तो भी मस्जिद, पीछे जाए तो भी मस्जिद, दाएं जाए तो भी मस्जिद, बाएं जाए तो भी मस्जिद। तो जो चीज हर तरफ से घिरी हुई हो उस वक़्त उस फी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जो चीज हर तरफ से घिरी हुई ना हो लेकिन हो अंदर तो वहां तह इस्तेमाल करते हैं। जैसे वल अर्दु तहताना, जमीन हमारे नीचे है, तो अब ऐसा नहीं कि पूरी जमीन हमारे पैर के नीचे आ गई। ठीक है, या अल कलम तहत अल मकतब, अल कलम तहत अल मकतब के कलम डेस्क के बेंच के नीचे है, तो बेंच का, बेंच के सार चारों हिस्से ने इसको घेरा हुआ नहीं है। ठीक है, तो जो फर्क आप समझते हैं इन और अंडर का है, वही फर्क फी और तहत का है। ठीक है भाई, समझ गए? अगला अगली चीज आला, आला और फौका, आला और फौका, आला और फौका में क्या फर्क है? आला उस वक्त यूज करते हैं कि जब ऊपर वाली चीज
नीचे वाली चीज के साथ टच हो रही हो, ऊपर वाली चीज नीचे वाली चीज के साथ टच हो रही हो, मिली हुई हो, तो उस वक्त क्या इस्तेमाल करते हैं? आला अल कलम अलल मक्तब, अल कलम अलल मक्तब के कलम बेंच के ऊपर है। तो देखो कलम का हिस्सा बेंच से मिला हुआ है ना, ठीक है। अल खतीब अलल मिंबर के खतीब मिंबर के ऊपर है, तो खतीब मिंबर के साथ लगा हुआ है, ऐसे ही है ना। तो जब ऊपर वाली चीज नीचे वाली चीज के साथ मिली हुई होगी तो उस वक्त आला आएगा, और जब ऊपर वाली चीज नीचे वाली चीज के साथ मिली हुई ना हो तो फिर फौका फौका होगा। जैसे असमाउ फौकाना, आसमान हमारे ऊपर है लेकिन आसमान हमारे सर के साथ लगा हुआ नहीं है। असतु फौकाना, छत हमारे ऊपर है, छत हमारे ऊपर है लेकिन अल कलन सुवतु आला रासी, टोपी अल कलन सुवतु टोपी आला रुउसिना हमारे सरों पर है लेकिन असतु फौकाना, असतु अलैना नहीं होगा, असतु फौकाना। तो टोपी भी ऊपर छत भी ऊपर, फर्क क्या है इस ऊपरी में कि टोपी नीचे वाले चीज यानी सर के साथ मिली हुई है और आसमान सर के साथ मिला हुआ नहीं है। समझ गए भाई? बाकी तो आसान और तो कोई चीज नहीं है इसमें पूछने वाली। आइंदा और करीब, आइंदा भी पास करीब को कहते हैं, करीब भी करीब को कहते हैं लेकिन ये करीब जब क्लोजेस्ट हो तो उस वक्त करीब आएगा और जब क्लोजेस्ट बताना मकसूद ना हो तो आइंदा आएगा। जैसे अना आइंदा सुबूरा, ये भी हो सकता है कि मैं ऐसे खड़ा हूँ, ये भी हो सकता है कि मैं दूर हूँ, मैं इसके पास खड़ा हूँ, ठीक है। और करीब उस वक्त कहते हैं जब बिल्कुल करीब, इतना करीब हो कि आदमी मेंशन कर सके कि कितना करीब है। जैसे अल्लाह ने फरमाया फ़ाइनी करीब, मैं करीब हूँ, और फिर आगे मेंशन किया मिन हब्लिल वरीद, कि उनके शहरक से भी ज़्यादा करीब। समझ आ गई? बैना जब दो चीज़ों के दरमियान तीसरी चीज़ हो, ये दो दो पेन और ये डस्टर, ठीक है। इसी तरीके से हामिद और इब्राहिम के दरमियान कोई तीसरा आदमी हो तो उस वक्त बैना बैना आता है। खालिदुन बैना आबिदिन व हामिदिन, खालिद आबिद और हामिद के दरमियान बैठा है। इससे पहले आप फेल भी लगा सकते हैं, जलसा खालिदुन बैना आबिदिन व हामिदिन, के खालिद हामिद और आबिद और हामिद के दरमियान बैठा है, ठीक है। कोई भी नाम लगा दें, कामद फेल लगा दें या जो भी आप चाहें, इससे पहले फेल भी लगा सकते हैं कि फला आदमी ये काम कर रहा फला फला के दरमियान। खालिदुन बैन आबिदिन व हामिदिन। इसी तरह अगली बात ये कलम, इसको कहते हैं तल्लासतुन, रेजर को क्या कहते हैं? तल्लासतुन। तो कहा जा सकता है अत्तल्लासतु बैन कलमैनी, अत्तल्लासतु
अत्तलासतु बैना कलमैनी के इरेजर दो कलम के दरमियान में, ठीक है। तो आप किसी चीज की एग्जैक्ट डायरेक्शन बताने के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल करेंगे वो ये सारा है, ये सारे अल्फाज हैं। तो इन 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 अल्फाज के साथ एग्जैक्ट डायरेक्शन आ जाएगी कि वो कहाँ पर है। वो मसलन कहा जाए कि हामिद फिल मस्जिद, अब मस्जिद तो बहुत बड़ी है, मस्जिद की कहाँ पर है, आगे सब में है पीछे सब में है, तो अब उसकी एग्जैक्ट डायरेक्शन बताने के लिए आप कह सकते हैं कि हामिद जलसा वरा आबिद, वाबिद के आगे बैठा हुआ है और मसलन इब्राहिम के पीछे बैठा हुआ है, वरा इब्राहिम। तो अब ये डायरेक्शन आ गई कि मस्जिद का वो सारा ख़त्म हो गया, तीन सफ आ गए ना, कि तीन सफ पिछले सफ में इब्राहिम है, आगे सफ में हामिद है आबिद है, अब इन के दरमियान वाली सफ में हामिद है, तो थोड़ा क्लोज हो गया ना। फिर कहा कि बैन आबिदिन व हामिदिन या बैन आबिदिन व यूसुफ, तो इस दूसरे तरफ से भी डायरेक्शन कम हो गई, क्लोज हो गया। अब फिर कहा इंदल मेंबर, मेंबर के पास, तो और क्लोज हो गया। फिर करीब मिन इमाम, मिनल इमाम, इमाम के करीब है, तो वो डायरेक्शन और क्लोज हो गई। तो किसी की एग्जैक्ट डायरेक्शन बताने के लिए ये सारे लफ्ज यूज होते हैं, इसलिए इनको अस्माए ज़ुरूफ कहते हैं, जिनके जरिए से किसी चीज की डायरेक्शन मुतय्यन होती है। समझ गए, कोई बात पूछने वाली? देखिए किताब, bring the book here, okay, it's fine. Do you have more? Yes, sir. No, it's not. Okay. Right here. Okay. देखिए अल कलम फिल जेबी, इसको मैं अरेज कर रहा हूँ, मैं शॉर्ट ले रहा हूँ। कलम कहाँ है? देखिए भाई, अल कलम फिल जेबी, अल कलम फिल जेबी, कलम जेब के अंदर है, ठीक है। इसको कैसे कहेंगे? द पेन इन द पॉकेट, इन द अंडर द पॉकेट,
अंडा का पॉकेट सही है कि नहीं? अंडा का पॉकेट सही नहीं है, बल्कि क्या कहेंगे? इन द पॉकेट। अइन अल कलम, मैं पूछ रहा हूं इब्राहिम, अइन अल कलम? अल कलम फिल जेब, कलम जेब में है। महमूद फिल गुरफती, महमूद कमरे में है। अइन महमूद, महमूद कहाँ? बिलाल बताइए। महमूद फिल गुरफा, महमूद फिल गुरफती, महमूद कमरे में है। तो मैंने बताया ना कि फी उस वक्त यूज होता जब फोर साइड सिक्स साइड से वो घिरा हुआ हो। अच्छा आप बताइए वक्कास, माँ इधर देखिए, मादा फिल जेबी, मेरे जेब में क्या है? अल कलमु फिल जेबी, अल कलमु फिल जेबी, के कलम जेब में है। हामिद भाई, हामिद बताइए, मन फिल बैती, मन फिल बैती, फातिमतु फिल बैती, फातिमतु फिल बैती, घर में कौन है? फातिमा घर में है। इब्राहिम, मन फिल मस्जिद, खालिदुन फिल मस्जिद, खालिदुन फिल मस्जिदी, खालिद मस्जिद में है। आगे आला, अल किताबु अलल मक्तब, अल किताबु अलल मक्तब, अल किताबु अलल मक्तब, किताब बेंच के ऊपर है, टेबल के ऊपर है। वकास, अइन अल किताब? अल किताबु अलल मक्तब, अल किताबु अलल मक्तब, कि किताब मकतब के ऊपर है। महमूद अलस सतही, महमूद छत के ऊपर है, महमूद छत के ऊपर है। अइना महमूद, हामिद अइना महमूद? महमूद अलस सतही, महमूद अलस सतही, महमूद छत के ऊपर है। ये इधर देखिए, माजा अलल अलल किताब, किताब के ऊपर क्या है? माजा अलल किताब, इब्राहिम किताबु अलल मक्तब, माजा अलल किताब, अल कलमु अलल किताब, कि किताब के ऊपर क्या है? किताब के ऊपर कलम, कलम है। मन अला सतही, अल कलम अला सत, महमूद अला सतह, महमूद अला सतही, मन अला सतही, छत के ऊपर कौन है? मन कौन, माजा क्या चीज, माजा अला किताब का मतलब किताब के ऊपर क्या चीज है, कौन सी चीज है? तो बताया अल कलम अला किताब, किताब के ऊपर कलम है। मन अला सतही, छत के ऊपर कौन है? महमूद अला सतही, महमूद छत के ऊपर है। हामिद भाई, मादा अला शजरती, दरख्त के ऊपर क्या है? अल असफूरु अला शजरती, अल असफूरु अला शजरती, दरख्त के ऊपर परिंदे हैं, असफूर परिंदे चिड़िया। फौका तहता, अस्समाउ फौकना, आसमान हमारे ऊपर है। सवाल, अइन अस्समाउ, बताओ अइन अस्समाउ, अस्समाउ फौकना, आसमान कहाँ है? तो अस्समाउ फौकना, आसमान हमारे ऊपर है। अस्सक्फु फौकना, छत हमारे ऊपर है, ठीक है, सीलिंग हमारे ऊपर है।
Aina saqfu? Chhat kahan hai? As-saqfu fawqana. As-saqfu? Ceiling? Hamare upar hai. Al-ardu tahtana? Zameen hamare niche hai. Aina al-ardu? Batao zameen kahan hai? Al-ardu tahtana. Al-ardu tahtana. Zameen hamare niche hai. Aina talasatu? Talasa? Yes. Aina talasatu? At-talasatu tahta as-sabura. Tahta as-sabura. Ya sabura? Tahta as-sabura. Aina al-hirratu? Al-hirratu tahta al-kursi. Tahta al-kursi. Billi kahan hai? Kursi ke niche. Ab dekhiye yahan tahat hai, yahan fi nahi hai. Kyun? Isliye ki kursi ke ne charon taraf se usko ghera hua nahi hai. Isliye tahat hai. Hirra billi. Hirra billi. Abu Huraira. Abu Huraira. Yeah. समझ आ गई. आगे देखिए 51, पेज नंबर 51, पेज नंबर 51. देखिए ऊपर है करीबन, करीबन और दूसरी तरफ है बईदुन. दोनों में क्या फर्क है वो आपको बता दिया. अना करीबुम मिनन नाफिदती. नाफिजा कहते हैं खिड़की को, विंडो को. अना करीबुम मिनन नाफिजती. मैं खिड़की से करीब हूं. अंता बईदुम मिनन नाफिजती. और आप खिड़की से दूर हैं. मैं खिड़की के करीब हूँ. अना करीब हूँ मिनन नाफिजती. मैं खिड़की से करीब हूँ. और अंता बईदुम मिनन नाफिजती. आप खिड़की से दूर हैं. अब खालिद, खालिद बताइए. अना अंता या खालिद? अना करीब قريب من الباب. انا قريب من الباب. کہ میں دروازے کے قریب ہوں. میں دروازے سے قریب ہوں. اين زميلك يا محمود؟ ابراہیم بتائیے. هو قريب من الكرسي. هو قريب من الكرسي. اين زميلك يا محمود؟ محمود تمہارا دوست کہاں ہے؟ تو جواب دیا ہوا قریب من الکرسی. وہ کرسی کے قریب ہے. اچھا اسی کو ریل میں بتائیے. اینا انا. اینا انا میں کہاں ہوں؟ انت قریب من النافذہ. انت قریب من النافذتی. کہ آپ کھڑکی کے قریب کھڑے ہیں. البنت قریبۃ من الوالدتی. البنت قریبۃ من الوالدتی. بچی اپنی والدہ کے قریب کھڑی ہے. قریب ہے ٹھیک ہے. بچی اپنے ماں کے قریب ہے. والطالبۃ بعیدۃ من المعلمتی. اور طالبہ اپنے معلمہ سے دور ہے. اسٹوڈنٹ دور بیٹھتے ہیں نا. تو طالبہ فیمیل اسٹوڈنٹ, وہ معلمہ سے یعنی فیمیل ٹیچر سے دور ہے. اینا انتی یا فاطمہ؟ فاطمہ تم کہاں ہو؟ جیسے اس کو یوں پوچھا جائے اینا انت یا حامد؟ انا قریب من
Zainabi. Minal, it's called Waqas. Waqas. Ana qareebun minal Waqas. Isi tarah, aina anti ya Fatima? Fatima, tum kahan ho? Ana qareebatun minal Zainab. Min Zainaba. Main Zainab ke? Qareeb hoon. Hal Zainabu qareebatun minal Muallimati? Hal Zainabu qareebatun minal Muallimati? Kya Zainab Muallima ke qareeb hai? La. La. Bal hiya ba'idatun minal Muallimati. Bal hiya ba'idatun minal Muallimati. Nahi, Zainab qareeb nahi hai. Zainab apne Muallima se dur hai. Aina zameelatu ki? Aapka dost kahan hai? Aapki saheli kahan hai? Zameelatu ki? Aina zameelatu ki? Aapki saheli kahan hai? Main saheli isliye keh raha hu ki wo girlfriend kehte hue bhi dar lagta hai. Sahi baat. To वो ऐसे वर्ड भी यूज नहीं करना चाहिए जो खतरनाक हो ना. तो गर्लफ्रेंड यूज, गर्लफ्रेंड कहने में भी डर लगता है, तो इसलिए मैं सहेली कह रहा हूं भाई. ऐना जमीलतु की, आपकी सहेली कहां है? तो बता रही है ही या करीबतु मिनल कुर्सी, वो कुर्सी के करीब है. अगला लफ्ज इंदा बैना. عند بینا. اوپر ایک چیز آپ دیکھئے قریب ان کے قریب ان میں جتنی باتیں آئیں, خالد کی آئی, محمود کی آئی, انا میری آئی, یہ سارے مذکر ہیں, ٹھیک ہے. اسی طرح بعید ان میں سارا مذکر ہے, قریبت ان میں سارا مؤنث ہے, اور بعیدت ان میں سارا مؤنث ہے, ٹھیک ہے. تو البنت قریبتن, اور اگر ولد ہو تو الولد قریب, الولد قریب من الوالدہ, اور البنت قریبتن من الوالدہ. سمجھ آگئے بھائی؟ عند بینا. انا قریب من الباب, میں دروازے کے قریب ہوں. انا عند الباب, میں دروازے کے پاس ہوں. اب دیکھیں یہ دونوں, یہ بتا رہا کہ دونوں ڈائریکشن بتا رہا ہے. عند بتا رہا کہ دروازے کے پاس, قریب بتا رہا کہ بہت ہی پاس, بہت ہی قریب, نیئر بائی, نیئرسٹ. عند بتائے گا نیئر, اور قریب بتائے گا نیئرسٹ, ٹھیک ہے. تو جو نیئر اور نیئرسٹ میں فرق ہے وہی قریب, وہی عند اور قریب ان میں فرق ہے. انت قریب من النافذہ, آپ کھڑکی کے قریب ہیں. انت عند النافذہ, آپ کھڑکی کے پاس ہیں. تو ان دونوں میں فرق ہے کہ نہیں؟ قریب من, انت قریب من النافذہ اور انت عند النافذہ, دونوں میں فرق ہے نا. کہ اگر آپ قریب ہیں لیکن بہت زیادہ قریب نہیں ہے تو عندہ, اور اگر بہت زیادہ قریب ہیں تو قریب. اور میں نے عرض کر دیا, بتا دیا آپ کو کہ جو فرق نیئر اور نیئرسٹ میں ہے وہی فرق عندہ اور قریب میں. عندہ نیئر, قریب نیئرسٹ. محمود بین عابد و شاہد, محمود عابد اور شاہد کے درمیان بیٹھا ہے, ٹھیک ہے, بیٹھا ہے یا کھڑا ہے جو بھی ہے, لیکن ہے درمیان میں. محمود کی پوزیشن کیا ہے, کہاں پر ہے وہ؟ عابد اور شاہد کے درمیان. فاطمت بین زینب و سعیدتا, فاطمہ
زینب اور سعیدہ کے درمیان ہے. اب اسی کو کنورسیشن سوال لو آپ. اینا انت یا محمود؟ محمود آپ کہاں ہو؟ انا بین عابد و شاہد. انا بین عابد و شاہد کہ میں عابد اور شاہد کے درمیان ہوں. اینا انت یا فاطمہ؟ ابراہیم. اینا انت یا فاطمہ؟ فاطمہ آپ کہاں ہو؟ Where are you او فاطمہ؟ انا بین زینب و سعید. زینب و سعید. ترجمہ کرو. I am in between Zainab and Saida. I am in between Zainab and Saida. کہ میں سعیدہ اور زینب اور سعیدہ کے درمیان میں ہوں. اینا اختو کی؟ آپ کی بہن کہاں ہیں؟ اختی عند الوالدتی میری بہن والدہ کے پاس ہے. حل عندها ساعت کیا اس کے پاس گھڑی ہے؟ حل عندها ساعت کیا اس کے پاس گھڑی ہے؟ نعم عندها ساعة جی ہاں اس کے پاس گھڑی ہے. اینا سعید حامد؟ اینا سعید؟ سعید فی الفصل. سعید کہاں ہے؟ سعید فی الفصل سعید درسگاہ میں ہے. حل عندہ کتاب کیا اس کے پاس کتاب ہے؟ نعم عندتم عندہ کتاب. عندہ کتاب جی ہاں اس کے پاس کتاب ہے. تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو آج کا سبق سمجھ آ گیا ہوگا. یہ اسماء ظروف ڈائریکشنز بتانے کے لیے ان کو ان الفاظ کو یاد کریں اور ان کا عربی میں نام ہے اسماء ظروف. یہ اسماء ظروف فوق فی علا فوق تحت امام وراء بین عند قریب بعید یہ اسماء ہیں. اسماء ظروف ان کو یاد کریں اور ان کو اپنے بول چال میں استعمال کریں تو جلدی بولنا آ جائے گا. اللہ ہمیں اور آپ کو عربی سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.